أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله قرآن پاک کی تفسیر کا سلسلہ جاری ہے سورہ آل عمران کی تفسیر چل رہی ہے اور یہ سورہ آل عمران قرآن شریف کی دوسری سورت شریفہ ہے پہلی سورہ بقرہ جو کہ ڈھائی پاروں پر مشتمل ہے مکمل ہو گئی سورہ آل عمران شروع ہو کر بھی سال سے بھی زیادہ ہو چکا ہے اب 180 پر دو آیتوں کی تفسیر مکمل ہوئی ہے آج کی مجلس کے لیے میں نے تین آیتوں کا انتخاب کیا ہے 180 پر تین 180 پر چار 180 پر پانچ گزشتہ جو دو آیتوں کی تفسیر ہوئی تھی 180 پر ایک 180 پر دو ان دو آیتوں میں یہودیوں کے کچھ غلط عقائد کا تذکرہ ہوا تھا کچھ غلط کام ان کے تھے ان کا تذکرہ ہوا تھا ایک اللہ کی شان میں گستاخی کرنا نبیوں کو ناحق قتل کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ بخل کرنا یعنی کنجوسی کرنا یہ ان چیزوں کا جو ہے گزشتہ مجلس میں ذکر ہوا تھا اور آج کچھ باتیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں انہیں یہودیوں کے تعلق سے پہلے آیتوں کا ترجمہ سنتے ہیں پہلی آیت آج کی اللہ فرما رہے ہیں الذین قالوا ان اللہ عہد الینا الا نؤمن لرسول حتی یأتینا بقربان تأکلہ النار قل قد جاءکم رسل من قبلی بالبینات وبالذی قلتم فلم قتلتموہم ان کنتم صادقین وہ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم کو حکم فرمایا تھا کہ ہم کسی پیغمبر پر اعتقاد نہ لائیں یعنی ایمان نہ لائیں جب تک کہ ہمارے سامنے معجزہ نظر ظاہر نہ کرے کہ اس کو آگ کھا جائے آپ فرما دیجئے کہ بالیقین بہت سے پیغمبر مجھ سے پہلے بہت سے دلائل لے کر آئیں اور خود یہ معجزہ بھی جس کو تم کہہ رہے ہو سو تم نے ان کو کیوں قبول کیا تھا اگر کیوں قبول نہیں کیا تھا اگر تم سچے تھے دوسری آیت فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ سو اگر یہ لوگ آپ کی تکذیب کریں یعنی آپ کو جھٹلائیں تو بہت سے پیغمبروں کی جو آپ سے پہلے گزرے ہیں جھٹلا دیا ہے جو معجزات لے کر آئے تھے اور صحیفے لے کر اور روشن کتاب لے کر آئے تھے تیسری آیت کل نفس ذائقۃ الموت ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ
और तुमको पूरी पादाश तुम्हारी क़ियामत ही के रोज़ मिलेगी। फ़मन ज़ुहज़िहा अनि नारी व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, तो जो शख्स दोज़ख़ से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल किया गया सो पूरा कामयाब हुआ वो। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और दुनियावी ज़िंदगी तो कुछ भी नहीं सिर्फ धोखे का सौदा है। ये तीन आयतें हैं, इसका तर्जुमा हुआ है। अब इसकी तफसीर ये है कि अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में यहूदी मदीने में तो नहीं थे, लेकिन मदीने से बाहर खैबर एक इलाका है, उसके आसपास में हर तीन तीन मील पर, चार चार मील पर इनकी छोटी छोटी बस्तियां आबाद थीं, यानी कॉलोनियां आबाद थीं। और ये लोग मदीने में नहीं थे इसलिए कि मदीने में इनकी मेहनतों की वजह से, इनकी कोशिशों की वजह से मुसलमान बहक रहे थे, और ये लोग अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देने की हर वक्त कोशिश कर रहे थे, तो इसलिए इनको मदीने से निकाल दिया गया। तो अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अल्लाह के नबी ने यहूदियों के पास दावत भेजी, और ख़ुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मेरे ऊपर ईमान लाओ, मैं अल्लाह के तरफ से भेजा हुआ नबी और पैगम्बर हूँ, रसूल हूँ। तो उन्होंने कहा अल्लदीन क़ालू, वो लोग कह रहे हैं इन्नल्लाहा आहिदा इलैना अल्ला नुमिन लिरसूलिन हत्ता यातियना बिकुरबानिन ताकुलुहुन नार, कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, यहूदी लोग कह रहे हैं कि आप, हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे, हम आपको नबी और पैगंबर और अल्लाह का रसूल नहीं मानेंगे। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ख़ुद हमसे कह रहा है, क्या कह रहा है कि किसी के ऊपर ईमान नहीं लाओ, किसी के ऊपर ईमान ना लाओ उस वक्त तक जबकि उसके पास ऐसे मोजज़े हों और ऐसे दलाइल उसके पास हों और ऐसी कुर्बानी वो नबी दे जिसको आसमान से आग आए और उसकी कुर्बानी को खा जाए। तो जो भी नबी दुनिया में आता है यहूदियों के कौल के मुताबिक, यहूदी कहते हैं कि हर नबी को ये कुर्बानी देना है, और जो नबी ये कुर्बानी देगा हम उसके उसकी बात को मानेंगे और उस पर ईमान नहीं, उस पर ईमान लाएंगे। तो अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, अल्लाह ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमाया कुल ऐ नबी जी, आप कह दीजिए قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم ان كنتم صادقين, मुझसे पहले बहुत से रसूल आए दुनिया में, बहुत से नबी आए, और जाहिर सी बात है हम सबको भी मालूम है कि अल्लाह के तरफ से कमोपेश 1,24,000 यानी कि 1,24,000 कमोपेश नबी दुनिया में आए, और उन नबियों में कुछ रसूल थे और कुछ नबी थे। नबी और रसूल में फ़र्क होता है, और शायद जो है ये फ़र्क मैंने हदीस के, जब हदीस का दर्स शुरू हुआ था तो शुरू शुरू में एक किसी एक मजलिस में मैंने नबी और रसूल का फ़र्क मैंने बता दिया। अगर आप लोगों को याद हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर याद ना हो तो मुख्तसर तौर से अर्ज़ कर देता हूँ कि हर नबी रसूल नहीं हो सकता, हर नबी रसूल नहीं हो सकता, लेकिन हर रसूल नबी हो सकता है। नबी और रसूल में फ़र्क क्या है कि रसूल उसको कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको नबी बनाकर भेजते हैं और उसके ऊपर नई शरीयत उतारते हैं, नई किताब उसके ऊपर नाजिल होती है। उससे पहले जो नबी आए थे, जो रसूल आए थे, उसके ऊपर जो शरीयत उतरी है वो शरीयत मुकम्मल तौर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मनसूख कर देंगे, कैंसल हो जाएगा वो। अब यहाँ से जो रसूल आ रहा है उसके ऊपर जो शरीयत उतर रही है, अब यहाँ से मुकम्मल जो है शरीयत बदल जाएगी। तो इसलिए रसूलों की जो तादाद है बहुत कम है, लेकिन नबियों की कुल तादाद जो है वो 1,24,000 कमोपेश बताई जाती है तफसीरों में, हदीस की किताबों में। तो हर नबी रसूल नहीं हो सकता और हर रसूल नबी हो सकता है, ये नबी और रसूल में फ़र्क है। जैसा कि हमारे
नबी अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी भी हैं और रसूल भी हैं। क्यों? इसलिए कि नबी तो हैं, रसूल इस वजह से हैं कि आपसे पहले जो नबी आए थे, जो रसूल आए थे, उनकी पूरी शरीयत मनसूख कर दी गई, उनकी पूरी शरीयत को कैंसिल कर दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए, आपको नबी बनाया गया, आपको रसूल बनाया गया, तो आप पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नई शरीयत उतारी है। इसी को जो है कुरान शरीफ कहा जाता है। जैसा कि आसमानी किताबें चार हैं, बड़ी किताबें तौरात, जबूर, इंजील और कुरान शरीफ। तो जिन नबियों के ऊपर शरीयत नहीं उतरती है तो उसको रसूल कहा जाता है। तो अल्लाह पाक हर नबी को रसूल नहीं बनाते, लेकिन हर रसूल को नबी बनाकर फिर रसूल बनाते हैं। तो ये जो है फर्क होता है। तो अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां फरमा रहे हैं, अल्लाह मुखातब करके आपको उन लोगों को समझा रहे हैं, कुल ऐ नबी जी, आप कह दीजिए, कद जाअकुम रसूलुम मिन क़ब्ली, मुझसे पहले बहुत से रसूल आए दुनिया में, बिल बय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फ़लिमा क़त्तलतुमूहुम, और वो लोग, उनके पास खुली दलीलें थीं, उनके पास मोजज़ात थे, और जिस चीज़ का तुम लोग मुतालबा कर रहे हो वो चीज़ें उनके पास थीं। अगर तुम सच्चे होते, कुरान कह रहा है यहूदियों से कि अगर तुम सच्चे होते तो उन रसूलों की बात को तुमने क्यों नहीं माना? अगर तुम सच्चे होते तुम क्या करते? उन रसूलों की बात को मान लेते। जैसा कि तफसीर के अंदर लिखा हुआ है और हवाला तौरात का दिया गया है कि वो रिवायत तौरात के अंदर मौजूद है और उसी रिवायत को तफसीर में नकल कर रहे हैं कि हजरत इलियास अलैहिस्सलाम अल्लाह के तरफ से नबी थे और पैगंबर थे, और अल्लाह ने आपके ऊपर जो है कुछ सहीफे नाजिल फरमाए और कुछ जो है नई नई चीज़ें आपके ऊपर उतारी। और उस जमाने में यहूदी जो है आपको बड़ा सताते थे, कितना सताते थे कि उसकी कोई हद नहीं। आगे बात आएगी हमारे सामने कि एक यहूदी था और वो यहूदी असल में एक बुत, जिसको तफसीरों में जिसका नाम बाल कहा गया है, बा आइन और लाम, बाल, बाल नामी बुत का वो पुजारी था। उससे मुकालमा हुआ, बातचीत हुई, बहस हुई, तो हजरत इलियास अलैहिस्सलाम से वो आदमी बहुत बातें जो है सवाल करने लगा, बहुत सारी बातें जो है पूछने लगा और हुज्जत करने लगा, बहस करने लगा और उसके उन तमाम बातों के प्रूफ मांगने लगा। तो हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई इस तरह काम नहीं चलेगा, चलो तुम और मैं एक मैदान में जमा हो जाते हैं, बड़ा मैदान होगा, और तुम भी एक बैल की कुर्बानी दो, मैं भी एक बैल की कुर्बानी दूंगा, और दोनों भी कुर्बानी देंगे, आसमान से आग आएगी, आसमान से आग आकर जिसकी कुर्बानी को खा जाएगी उस वो आदमी सही रास्ते पर है। इसका मतलब इसलिए कि अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने नबी आए हैं, जितने कौमें दुनिया में गुजरी हैं, तो उन कौमों के लिए सदक़े का माल, ज़कात का माल, माल गनीमत, जो कि जिहाद में जो माल मुसलमानों को मिलता है उसको माल गनीमत कहा जाता है, वो तमाम माल, उन तमाम मालों के ऊपर मुसलमान का ज़र्रा बराबर भी हक नहीं था। और उस जमाने में, उन जमानों में हुक्म क्या था कि भाई जो भी सदक़े का माल है, जो भी ज़कात का माल है, जो भी माल गनीमत है, वो तमाम माल क्या करो तुम लोग, एक मैदान में जमा करो, और आसमान से आग आएगी, आग आकर उसको जलाकर राख कर देगी, और जिसका माल जल जाता था आग में, मतलब ये था अल्लाह की तरफ से कि अल्लाह ने इसकी कुर्बानी को और इसके सदक़े को, इसकी ज़कात को अल्लाह ने कबूल कर लिया। अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बारे में हदीस में फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत बड़ा एहसान है हम लोगों के ऊपर कि अल्लाह ने हमारे माल गनीमत को, हमारे सदक़े को, हमारे ज़कात के लिए ऐसा निज़ाम नहीं बनाया। ऐसा अगर निज़ाम होता तो कितने लोग आज जो है शर्मिंदगी का जो है इजहार करते, शर्मिंदगी उठाना पड़ता कितने लोगों को। इसलिए कि जिसका माल अल्लाह कबूल कर रहे हैं साफ हमें नज़र आ रहा है,
अगर वही हुक्म हमारे लिए होता तो आज कितने मुसलमान, कितने वो लोग जो सदका देते हैं, ज़कात देते हैं, अल्लाह के नाम पर अपना माल लगाते हैं, कुर्बानियां देते हैं, उनका माल अल्लाह के यहाँ कबूल हो रहा है या नहीं हो रहा है सामने ही नज़र आता। अल्लाह का एहसान है ये इस उम्मत के ऊपर कि अल्लाह ने इस चीज़ से इस उम्मत को बचाया, वरना ये उम्मत जो है बहुत ही जो है परेशान हो जाती इस मसले को लेकर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हदीस में, अल्लाह ने हमारी कमज़ोरियों को देखकर अल्लाह ने क्या किया, सदक़े का माल, ज़कात का माल, क़ुरबानी का माल, माल गनीमत, ये तमाम चीज़ों के ऊपर मुसलमान का ही हक रख दिया है कि ये तमाम माल आसमान से आग नहीं आएगी, आग आकर उसको जलाएगी नहीं, बल्कि यही माल क्या करो तुम मुसलमान गरीब लोगों के ऊपर खर्च करो। तो मुसलमान मालदारों से माल लिया जा रहा है और मुसलमान गरीबों के ऊपर लगाया जा रहा है, यह अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है इस उम्मत के ऊपर। तो पिछले उम्मतों में यह निज़ाम नहीं था, पिछले उम्मतों में आग आती थी, जलाकर राख कर देती थी, ख़त्म मसला। तो यही जो है अमल इसी के ऊपर हो रहा है। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम बहुत बड़े अल्लाह के नबी, और हज़रत मरियम रज़ी अल्लाहु अन्हा, और इसी तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में सूरह आले इमरान के शुरू शुरू में जब तफसीर हुई थी तो उस वक्त हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के बारे में भी कुछ बातें जो है गुजरी, और इसी तरीके से हज़रत मरियम रज़ी अल्लाहु अन्हा के बारे में भी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी कुछ बातें गुजरी हैं। तो बहुत बड़े नबी थे, मैदान में जमा हो गए और दोनों जो हैं एक तरफ नबी और एक तरफ पुजारी, दोनों कुर्बानी दे दिए। तो हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को अल्लाह ने कबूल कर लिया, आग आई आसमान से और उस पूरे बैल को जलाकर राख कर दिया, ख़त्म कर दिया, और उसके कुर्बानी को यानी कि पुजारी जो कुर्बानी दे रहा है उसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई। अब यहाँ क्या करना था, इनको मान लेना था, इसलिए कि यहाँ दावा कर रहे हैं कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि तुम्हारे पास कोई नबुव्वत का दावा करे तो तुम उसके ऊपर ईमान नहीं लाओ। कब तक? जब तक के वो आदमी ऐसी कुर्बानी पेश ना करे जिसकी कुर्बानी के माल को आग आए आसमान से और उसको जलाकर राख ना कर दे, उस वक्त तक तुम उसके ऊपर ईमान नहीं लाओ। लेकिन पीछे ज़माने में हो चुका है, इनके आबा व अजदाद यानी इनके बाप दादाओं ने इसके ऊपर अमल नहीं किया, बल्कि इसके हठधर्मी में आ गए। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के वाक़े से हमें पता चलता है कि उस ज़माने में पुजारी बात नहीं माना बल्कि हठधर्मी में आ गया, और जितने यहूदी थे उस ज़माने में इतना जो है आपको परेशान किया कि आप मजबूर होकर, इतना सताया, इतनी तकलीफें आपको दी कि आप मजबूर होकर शहर छोड़कर पहाड़ों में जाकर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए। वक्त के नबी, वक्त के पैगंबर, इतना आपको जो है सताया गया, पहाड़ों में जाकर आप ज़िंदगी गुजारने लगे। आखिरकार हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने वो मुल्क ही छोड़कर दूसरे मुल्क में हिजरत कर चले गए। तो इतना आपको जो है सताया गया, तो यहाँ कुरान उनसे यही मुखातब कर रहा है उनको कि भाई जैसा तुम दावा कर रहे हो, इससे पहले तुम्हारे बाप दादाओं ने ऐसा अमल नहीं किया जैसा कि तुम आज कर रहे हो, कह रहे हो कि हम जो है उसी के बात को मानेंगे, उसी पर ईमान लाएंगे जो नबी कुर्बानी दे और उसकी कुर्बानी को आसमान से आग आए जला दे। ऐसा वाकया पीछे हो चुका, लेकिन तुम्हारे बाप दादाओं ने ईमान नहीं लाया। उसके बाद फरमाया जा रहा है अगर तुम सच्चे होते तो उस वक्त क्या करते, ईमान लाते। इसका मतलब क्या है, तुम सच्चे नहीं हो, तुम झूठे हो। आगे फरमाया जा रहा है, और एक बात जो है इसके ताल्लुक से तफसीर में जो है पढ़कर मुझे जो है बड़ा ताज्जुब मालूम हुआ कि ये जो आग का सिलसिला है, जितने नबी दुनिया में आए हैं हर नबी की शरीयत में ये सिलसिला था, लेकिन अल्लाह के नबी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो नबियों और दो रसूलों को इससे अलग कर दिया, एक हमारे नबी और एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलाम नबी भी थे और रसूल भी थे, उनके ऊपर भी शरीयत नई नाजिल हुई, और हमारे नबी नबी भी हैं और रसूल भी हैं। इन दो और नबियों रसूलों को छोड़कर जितने नबी दुनिया में आए हैं हर नबी और हर कौम के लिए यही तरीक़ा था कि भाई आग आती थी आसमान से और आग आकर उनके माल को जलाकर राख कर देती थी।
आगे फरमाया जा रहा है, फइन कज़्ज़बू का फ़क़द कुज़्ज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्लिका जाऊ बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबरि वल किताबिल मुनीर। सो अगर ये लोग आपकी तकज़ीब करते हैं, यानी कि ऐ नबी जी आप गमगीन मत होइए, आप फिक्र मत कीजिए, अल्लाह आपको तसल्ली दे रहे हैं, अल्लाह खुद अल्लाह के नबी को जो है तसल्ली दे रहे हैं कि ऐ नबी जी आप फिक्र मत कीजिए, ये आपके साथ पहला वाकया नहीं है, इन लोगों ने आपसे पहले जितने नबी आए हैं इनके आबा अजदाद यानी इनके बाप दादाओं ने उन नबियों और उन रसूलों के साथ ऐसा ही मामला किया है, आपके साथ नए तरीके से लोग नहीं कर रहे हैं, इनकी पुरानी आदत है। तो यहां जो है उसी बात को फरमाया जा रहा है, फइन कज़्ज़बू का फ़क़द कुज़्ज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्लिका जाऊ बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबरि वल किताबिल मुनीर। सो अगर ये लोग आपकी तकज़ीब करें तो बहुत से पैगंबरों की जो आपसे पहले गुजरे हैं तकज़ीब कर चुके हैं, यानी बहुत से नबियों को बहुत से रसूलों को इन्होंने झूठा कहा है, ये कोई नई बात नहीं है, आप इनके बातों से गम में मुब्तिला ना हो जाएं। आगे फरमाया जा रहा है, जाऊ का बिन कबली का जाऊ बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबरि वल किताबिल मुनीर, हालांकि उनके पास मोजीज़े भी थे, दलाइल भी थे, उनके पास शरीयतें थीं, उनकी ऐसी कुर्बानियाँ उन्होंने पेश की, लेकिन यहूदी लोग माने नहीं। और यहूदियों के बारे में मशहूर है, यहूदी ऐसी कौम है, इतनी जो है हठ धर्म और इतनी ज़िद्दी कौम है कि इसकी कोई इंतहा नहीं है। आज भी जो है यहूदी लोग इनका जो है एक छोटा सा मुल्क है इज़राइल जिसको कहा जाता है, और वहाँ जो है ये लोग रहते हैं और बहुत कम तादाद में ये लोग रहते हैं, लेकिन आज इनकी बड़ी मेहनत इसके बारे में हो रही है। ताज़ी ख़बर मैं आपको सुना दूँ, बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा के ताल्लुक से ये लोग कोशिश कर रहे हैं मस्जिद अक्सा यानी कि गुंबद खजरा, वो गुंबद जो कि हमें मस्जिद अक्सा के नाम पर दिखाया जाता है, वो मस्जिद अक्सा को ये लोग शहीद करके हैकले सुलेमानी बनाना चाहते हैं। अब उसकी तैयारी आज से नहीं, बहुत पहले से इन लोगों ने शुरू कर दी है, लेकिन अब जो है उसकी तैयारी में इजाफा कर दिए। अब दुनिया भर में जहां जहां भी यहूदी हैं, इसराइल क्या कर रहा है, हुकूमती एतबार से उन तमाम यहूदियों को अपने इसराइल में बुलाकर उनको जो है मुफ्त घर दे रहा है, उनके लिए मुफ्त कॉलोनियां बन रही हैं, उनके लिए फ्री में जो है कपड़ा खाना उनकी तमाम सहूलतें उनके लिए मुहैया की जा रही हैं। क्या है वजह, क्या है, सिर्फ और सिर्फ ये है कि मस्जिद अक्सा को शहीद कर दिया जाए। आज भी मस्जिद अक्सा में मुसलमानों को दाखिला नहीं है, मुसलमान दाखिल नहीं हो सकते मस्जिद अक्सा में। आम तौर से जो फोटो हमें दिखाया जाता है वो असल में मस्जिद अक्सा नहीं है, बल्कि मस्जिद अक्सा एक और ही इमारत है, वो असल में हकीकत में वो सामने नहीं आता। कभी कभी जो है आज जो है बहुत तरक्की का ज़माना हो चुका है और नेट का ज़माना और इसी तरीके से नेट भी जो है बहुत ज़्यादा मकदार में हो चुका है, तो आज अगर उसके जो है फ़ोटोज़ आ रहे हैं तो कोई जो है बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक ज़माने तक इन लोगों की एक चाल रही कि भाई मस्जिद अक्सा को लोगों से क्या कर दिया जाए, छुपा दिया जाए, मस्जिद अक्सा के नाम से एक दूसरी इमारत को दिखाया जाए। तो करीब करीब के ज़माने तक ये लोग ऐसा ही करते थे, लेकिन अब तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी सहूलतें पैदा कर दी हैं कि अगर वो कितनी भी मेहनत कर लें इसके ऊपर, वो लोग इस मेहनत में कामयाब नहीं होते हैं। तो आज जो है इन लोगों की ये कोशिशें चल रही हैं, अभी जो है दो दिन पहले जो है अब अखबार में जो है ये मज़मून आया था, न्यूज़ आई थी कि हैकले सुलेमानी की पूरी तैयारी ये लोग कर चुके हैं। आप लोग जो हैं पेपर का नाम सुनकर ये ना सोचेंगे भाई तेलुगु पेपर में नहीं आता, इंग्लिश पेपर में नहीं आता, हम तो रोज़ जो है देखते रहते हैं, तो ये चीज़ें जो है तेलुगु में इंग्लिश में नहीं आते, बल्कि उर्दू अखबार में आता है, उर्दू पेपरों में ये चीज़ें आती हैं या फिर जो है सोशल मीडिया पर ये चीज़ें वायरल होती रहती हैं। तो ये जो है यहूदी लोग आज पूरी दुनिया से हिजरत करके इसराइल जा रहे हैं, और उनकी नीयत क्या है कि भाई किसी भी तरह मस्जिद अक्सा को शहीद किया जाए और शहीद करके हैकले सुलेमानी बना दिया जाए। यानी जैसा कि हमारे हिंदुस्तान में बाबरी मस्जिद का मसला कितना जो है ख़तरनाक मसला था, आखिर में
कितना जो है उस मसले को इतना बड़ा इतना लंबा चौड़ा कर किया गया, अगर संजीदगी से उस मसले के ऊपर अमानतदारी से इधर के उधर के लोग बैठ जाएं तो फैसला करने पर मजबूर हो जाएंगे कि भाई यहां अल्लाह के घर यानी मस्जिद के अलावा इससे पहले कोई इमारत नहीं थी, मजबूर हो जाएंगे। उनके पास कोई दलील नहीं, फिर भी उन लोगों के पास क्या है, दलील तो कुछ नहीं, प्रूफ कुछ नहीं, लेकिन उन लोगों के पास हुकूमत है, पावर उनके पास है, तो हुकूमत और पावर लेकर वो लोग जो है हठधर्मी में जिद्दीपन में ये तमाम काम कर रहे हैं। इन लोगों का दावा है कि भाई बाबरी मस्जिद जो है राम मंदिर था, और उस जमाने में बाबर ने क्या किया, उस राम मंदिर को तोड़कर मस्जिद बाबरी मस्जिद बनाई। तो इसी तरीके से यहूदियों का भी दावा है कि मस्जिद अक्सा पहले यहां मस्जिद नहीं थी, बल्कि हैकले सुलेमानी के नाम से एक इमारत थी, और उस इमारत को तोड़कर इन लोगों ने क्या कर दिया है, मस्जिद अक्सा की तामीर कर दी है। तो वो लोग जो है इसी की कोशिश में लगे हुए हैं कि किसी भी तरह मस्जिद को शहीद कर दिया जाए। अब हमारा तो अकीदा है, अकीदा क्या मुसल्लम बात है कि जहां दुनिया के अंदर किसी भी जगह में एक बार एक मर्तबा मस्जिद बन जाए, वो क़ियामत तक वो जगह मस्जिद की हो जाएगी और वहाँ मस्जिद ही रहेगी। हज़ार ये लोग कोशिशें करें मंदिरें बनाएं या फिर जो है और कोई इमारत उसके ऊपर खड़ा करें, लेकिन उसको हम उसके हवाले नहीं सोचेंगे और ये नहीं समझेंगे कि भाई यहाँ जो है मस्जिद थी, ख़त्म हो गई। ये तो वक्ती तौर पर जो है ये तमाम चीज़ें होती हैं, लेकिन क़ियामत तक वो जगह मस्जिद ही के लिए होती है। अब यहां जो है इसी बात का तस्किरा यहां हो रहा है कि यहूदी लोग आज से नहीं बल्कि बहुत पहले से कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन इनकी कोशिशें पूरी नहीं हो सकती। आइए, अल्लाह ने फरमाया कुल्लू नफ्सिन दाइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। जिसके अंदर जान है, हर वो मखलूक जिसके अंदर जान होती है, हर जानदार मखलूक के ऊपर मौत तारी होती है, और वो चीज जिसमें जान नहीं है अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको भी हलाक करेंगे। लेकिन मौत किसके ऊपर तारी होगी, हर वो जानदार हर वो मखलूक जिसमें जान होती है, तो हर वो मखलूक को अल्लाह रब्बुल इज्जत मौत के मुंह में ले जाकर उसकी जिंदगी खत्म करेंगे। तो यहां अल्लाह फरमा रहे हैं कि कुल्लू नफ्सिन दाइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। व इन्नमा तुवफ्फौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और तुमको पूरी पादाश तुम्हारी क़ियामत ही के रोज मिलेगी। जो अमल तुमने दुनिया में किया है उसका पूरा पूरा बदला तुमको कब मिलेगा, क़ियामत के दिन जरूर मिलेगा। और कैसे मिलेगा, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, यहां फरमाया जा रहा है जो शख्स दोज़ख़ से बचा लिया गया, जन्नत में दाखिल किया गया, सो वो आदमी पूरा कामयाब हुआ। यानी दोज़ख़ से बचना और जन्नत में जाना ये बड़ी कामयाबी की दलील है। यहां हम कैसे हैं, कैसी हमारी जिंदगी, इससे कोई मतलब नहीं। असल मकसद और असल मतलब किससे है, क़ियामत के दिन से। क़ियामत के दिन हम कामयाब होते हैं या नहीं, कब्र की मंजिल हमारी आसान से गुजरती है या नहीं, ये असल चीज़ है। तो उसी चीज़ की तैयारी के लिए अल्लाह ने इतनी बड़ी ज़िंदगी अता फरमाई है। तो आज हम लोग इस चीज़ को भूलकर, मौत को और क़ियामत को भूलकर अपनी मनमानी तरीके से ज़िंदगी गुजार लें तो फिर जो है कब्र में जाने के बाद सवालों का जवाब हम नहीं दे सकेंगे और क़ियामत के दिन हमें कामयाबी भी नहीं मिल सकेगी। आगे फरमाया जा रहा है वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनियावी जिंदगी तो कुछ भी नहीं सिर्फ धोखे का घर है। दुनियावी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ धोखा है। धोखा किस मकसद से कहा गया, इस वजह से कहा गया कि इस जिंदगी के ऊपर कोई गारंटी नहीं, इस जिंदगी के ऊपर कोई गारंटी नहीं। शायर कहता है के सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं, सामान 100 बरस का पल की खबर नहीं, यानी कि एक अब इस लम्हे में आदमी जिंदा है, आगे लम्हे में आगे लहजे में आदमी जिंदा रहेगा या नहीं मालूम नहीं, लेकिन आदमी कोशिश कैसी कर रहा है, 100 साल में जिंदा रहूंगा, 100 साल के लिए जो चीजें उसको जरूरत की है उन तमाम चीजों को हासिल करने में लगा हुआ है। तो शायर यही कहता है कि सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं, तो इसलिए हर वक्त हमको अपनी मौत अपनी नजरों के सामने रखना है। और जो जिस आदमी के दिल के अंदर मौत का डर हो, मौत का खौफ हो, और वो आदमी राई के दाने के बराबर अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर सकता। छोटे गुनाह तो होते रहते हैं,
बड़े गुनाह मुसलमान से नहीं हो सकते, बड़ा गुनाह मुसलमान की शान के खिलाफ है, यह भी अल्लाह का हमारे ऊपर एहसान है। इसलिए कि बड़ा गुनाह मुसलमान नहीं करता, अगर करता है तो अल्लाह की तरफ से उसके ऊपर मदद होती है। क्या मदद होती है? वह आदमी जब तक तौबा नहीं करता उसको सुकून नहीं मिलता। बड़े गुनाह से तौबा कर लेगा आदमी, लेकिन छोटे गुनाह कितने हो रहे हैं बाजारों में, उठते बैठते दुकानों में, मजलिसों में, दोस्तों के कितने जो छोटे हमारे से जो है गुनाह हो जाते हैं, उसका जो है बड़ा खतरनाक मामला है छोटे गुनाहों का। हम लोग क्या समझते हैं कि भाई बड़ा गुनाह बहुत खतरनाक है, खतरनाक वो भी है, लेकिन बड़े गुनाह के लिए अल्लाह ने इंतजाम कर दिया है। बड़ा गुनाह अगर हो जाता है मुसलमान से तो मुसलमान को सुकून नहीं मिलता, कब तक? जब तक कि उस गुनाह से तौबा ना कर ले। लेकिन छोटे गुनाह बार बार होते रहते हैं, अल्लाह ने उसके लिए तौबा शर्त नहीं की, बल्कि अल्लाह ने कह दिया कोई नेक काम अगर करोगे तो उसके बदले में तुम्हारा छोटा गुनाह माफ हो जाएगा। एक नमाज से दूसरे नमाज के दरमियान में छोटे गुनाह हमारे माफ हो जाएंगे, एक साल यानी एक रमजान से दूसरे रमजान के दरमियान के छोटे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो छोटे गुनाहों को अल्लाह ने ऐसा ही उमूमी एतबार से माफी का ऐलान कर दिया है। बड़े गुनाह अगर होते हैं तो मुसलमान को समझ में आ जाता है कि भाई मुझसे ये गुनाह हुआ है, इसलिए मुझे जो है तसल्ली और सुकून नहीं मिल रहा है। तो इसलिए आदमी को जो है अपनी जिंदगी, दुनिया की जिंदगी में रहकर धोखा नहीं खाना चाहिए। हर वक्त अपनी मौत को और अपने आखिरत को अपने नजरों के सामने रखना है। जितना भी हम जिए, एक दिन इस दुनिया को छोड़ना है। कितनी भी सहूलतें हमारी हो जाएं, अगर आदमी करोड़पति हो जाए तो क्या उसके कफन में कुछ तब्दीली हो सकती है? क्या उसके कब्र में कुछ तब्दीली हो सकती है? क्या उसके जनाजे में कुछ तब्दीली हो सकती है? वही कफन जो गरीब को दिया जाएगा, वही कफन मालदार को, चाहे अरबपति हो, खरबपति हो, या दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह हो, उसका भी वही कफन। और उसको भी नहलाने का, गरीब को जो नहलाने का तरीका है, गुसल देने का तरीका है, वही तरीका मालदार का और बादशाह का, फकीर का, सबका। खबर भी उसकी वही और इसकी भी वही, कोई फर्क नहीं है। तो इसलिए इस धोखे की जिंदगी में पढ़कर अपनी आखिरत को, अपनी मौत को भूलना यह बहुत बड़ी गलती है। कुरान ऐलान कर रहा है वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कि इस धोखे की जिंदगी की वजह से तुम क्या हो ना हो जाओ, धोखे में ना आ जाओ। तो इसलिए हर वक्त अपनी मौत को, अपनी आखिरत को और अपने जो है क़ियामत के मंजर को सामने रखना है, तब जाकर हमारे अंदर अल्लाह का खौफ आएगा, अल्लाह का डर आएगा। दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह ने इसीलिए अता फरमाई है, अगर इस दुनिया में रहकर हम अपनी जो है ज़िंदगी सही गुजार लिए तो इंशाअल्लाह हमारी खबर भी कामयाब और आखिरत की ज़िंदगी भी हमारी कामयाब। तो इसलिए ज़रूरी है कि अपनी ज़िंदगी को बदलें और धोखे इस दुनिया की ज़िंदगी से धोखा ना खाएँ। आज जो तफसीर हमारे सामने हुई है, इन तमाम बातों का खुलासा मफहूम ये है कि यहूदियों के पास जो नबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान पेश किए, लेकिन यहूदियों ने नहीं माना और उसका उन्होंने बहाना किया कि अगर आप सच्चे नबी हैं तो कुर्बानी दो, ऐसी कुर्बानी दो कि तुम्हारी कुर्बानी को आग आए आसमान से उसको जला के राख कर दे। ये बहाना उन्होंने ढूंढा। तो कुरान ने ऐलान कर दिया कि भाई इससे पहले भी तो नबी आए थे, उनके पास ऐसी जो है मौजज़ात थे, दलाइल थे, लेकिन उस वक्त तुमने क्यों नहीं माना, आज ये बहाना क्यों कर रहे हो? तो उसके बाद उनको जो है मौत के बारे में बता दिया गया कि भाई दुनिया की ज़िंदगी एक ना एक दिन छूटने वाली है, आखिरत की ज़िंदगी को याद रखो। तो ये जो है खुलासे के तौर पर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम को दुनिया की ज़िंदगी से धोखा ना खाने की और दुनिया की ज़िंदगी में रहकर सही तरीके से ज़िंदगी गुजारने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाएँ।